समकु मोर जुहार। आजिर ई भिडियो रे आमे लॉजिटेक K480 मल्टी डिवाइस ब्लूटूथ कीबोर्ड रो अनबॉक्सिंग कंप्लीट सेटअप आउ तार प्रोस एंड कॉन्स बाबद रे जानमा। ई डिवाइसटा आमको 3 वर्षर वारंटी सहित आसुचे। एतार दामटा 3295 टंका प्रिंट होइचे, किंतु आपण मानको इटा ऑनलाइन पाखापाखि 2350 रु 2400 टंका पड़वा। मुई इताके ऑफलाइन बरगढ़ साईराम कंप्यूटर नु 2250 टंका देकर आनीचे। तो चलून बिना लेट करी आज वीडियो के स्टार्ट करमा। मोर 2 नंबर ब्लॉग के आपण समस्त को स्वागत करुचे। मैं आशा करुचे आपण माने मोर पहला ब्लॉग जेनटा कि आमे श्याम मंदिर भटली ऊपर बनैथिलु निश्चय देखिथिबे। जदि ना देखी तार लिंक मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे दे देमी, आपण माने श्योर देखबे। चलून जल्दी कि ना इटा के आमे कवर भितरु काढमा आय तार सेटअपटा करी आगे बढ़मा। आपण माने देखुथिबे मुई कीबोर्ड के काढी करी कंप्लीट सेटअप कर नै छै। तो इतार बॉडी रे इटा आपण देखुथिबे गोटे व्हील टे अछि आ तार स्विच माने प्लास्टिक अच्छे। इन गोटे बढ़िया बेजेल टे देइछे जेनु कि आमे हमर फोन किंबा आईपैड ताके आराम से स्टैंड करी रखी पारमा। ये व्हीलटा देइछे जेन आमे मल्टी डिवाइस बोलु छु, एके संगे 3टा डिवाइस के आमे पेयर करी पारमा। इन आमे केनते इंस्टॉल करमा तार गोटे बढ़िया स्टिकर देइछे आ कनेक्टिविटी जेन आमे एंड्रॉयड की आईओएस की विंडोज ई सब जिनिस रविटा गोटे स्पेसिफिक बटन देइछे। एतार लुकटा बहुत ग्लोसी आउ प्लास्टिक अच्छे जेनटा कि आपण मानकु धरले बहुत स्ट्रॉन्ग आ सॉलिड फीलिंग देबा। कंप्लीटली प्लास्टिक बॉडी रे एटा गढ़ा है। इटा आपण साइड मारो देखि पारुथिबे एटा गोटे स्लोपी बेस टे रहिছে जेनटा कि आपण मानकु टाइप कला बेले गोटे कंफर्टेबल देबा, जेनटा कि हमकु बहुत भल फील देबा। इटा गोटे बैटरी वाला कीबोर्ड है जहार बैटरीटा पछवाड़ा लागसी। आमे चलोन देखमा इतार बैटरीटा केन जगह रे लागसी। आपण माने देखिथिबे इन गोटेटा लंबा देइछे जेटा कि हमें इजीली खोली करी इनु हमें बैटरी लगे पारमा और आराम से लगे पारमा। इनु 2टा 3A बैटरी लागुचे। ताके ऑन करवा लगी तार जन स्विचटा भी अच्छे ई तार पाखे अच्छे। आपण माने देखि पारुथिबे इटा तार स्विचटा जाके कि जस्ट पुश कर देले इटा ऑन होचा। इनु गोटे बढ़िया ग्रीन कलर रो बत्तीटे जलुचे। मोर हिसाब आमर कीबोर्डटा याद ऑन हो गला न। चलून ताके केंदा करी पेयरिंग करमा आउ ताके ऑन करमा। एक्चुअली मुई ई कीबोर्ड के दुकाने खुली करी देखी टेस्ट करी तो ई डिवाइसटा मोर ऑलरेडी पेयर्ड ही करी अच्छे। तो पहला ताके मुई ऑन पेयर करूचे, तारपर ताके फिर केंदे पेयर करसन कंप्लीट डिटेल्सटा बतामी। तो सबनु पहला मुई मोर आईपैड रो ब्लूटूथ सेटिंग निके गली आय ताके ऑन पेयर करूचे। एटा आपण माने देखि पारुथिबे। हाँ एबे एटा ऑन पेयर हे गला। देखुन साइडटा नॉट कनेक्टेड लिखुचे। एबे हमर जानी कनेक्टिविटी रो जुड़े स्विच थिला मैं सेताके क्लिक कली आउ हमर मेनू रो एनु लिखली। देखुन ब्लू कलर पतिटे जल्ला एनु कनेक्टेड लिखला। सेतिले तलाडो एटा गोटे बारटे आसला आपण माने देखि पारुथिबे। आउ एबे मुई मोर कीबोर्ड रो कमांड आउ टैब के जेते बेले प्रेस कली देखुन गोटे मेनूटे आसला जेनु कि जना पड़ला जे कीबोर्डटा फंक्शनल हे गला। एबे चलून देखमा टिके टाइपिंग करमा केंता करी होउचे। बहुत इजीली आपण माने नु टाइप करी पारबे का करी कि तार स्विच माने बढ़िया स्मार्ट शेप गोटे शॉर्ट स्मॉल शेप रे अच्छे आउ ठीक इक्व डिस्टेंस रे अच्छे जेंटा कि आपण मान को गोटे स्मूथ आ बढ़िया टाइपिंग रो एक्सपीरियंस देबा। मते तो काफी बढ़िया लागुची। एबे देखुन तार जन स्पेसिफिक फीचर व्हील आउ बेजेल। तार बेजेल रे मैं मोर आईपैड आउ फोन के दुईटा लगे छे, दुईटा मोर कवर लागी करी अच्छे। आउ देखुन मैं केंदा आराम से मोर आईपैड आउ फोन के पहला नो पेयरिंग कर दे छे। मोर आईपैड के 2 नंबर आउ फोन के 3 नंबर व्हील पोजीशन ते मैं ताके सेट कर दे छे। एबे पहला मैं मोर आईपैड रे या किछि भी टाइप कले देखुन केंदा आराम से टाइपिंग हे पारुचे। एक्चुअली गुटे हाथे करूचे तो टिके स्लो होचे आपण माने देखि पारुथिबे। इटा 3 नंबर निके जेते बेले मैं कर देली ऑटोमेटिकली विथ इन ए सेकेंड मोर माने ब्लू कीबोर्ड रो कनेक्टिविटीटा फोन निके पलाला आउ आराम से टाइपिंग हे पारुचे। फिर देखुन मैं ताके व्हील के केंद्रे नेली 2 नंबर निके आर संगे संग फोन नो इटा स्विच चेंज हे गोरी
माने कीबोर्ड रिसीवरटा चेंज होकर कले कले आईपैड निके पले आसला आ केते इजीली जिनिसटा होचे विथिन सेकेंड्स ई जिनिसटा होचे आ आपण इता के मैनुअली भी ई जेन दुईटा बटन दीजे तार दुआड़े जुड़े ब्लू कलर लाइट दीचे सेनु भी जानी पारबे। एबे आमे देखमा ई कीबोर्ड रो केतेटा प्रोस आ केतेटा कॉन्स। सबुतरु पहला आसुचे साउंड जेंता कि आपण माने सुनुथिबे टाइपिंग कला बेले टिके साउंड आसुचे किंतु मते ई साउंड आसले गोटे सैटिस्फैक्शन फील आसी तो केते लोक भल लागी भी पारे केते लोक नाइ भी लागी पारे। सेकेंड रे आसुचे ई कीबोर्ड रो वेट टिके हेवी होचे किंतु बहुत जरूरी है का करी कि आमे जते बेले लैप रे रखी करी कीबोर्ड ऊपर आईपैड की फोन रखुछु तो वेट जरूरी है का करी कि बैलेंसिंग इजीली ही पारबा। 3 नंबर रे आसुचे टाइपिंग ट्रैवल डिस्टेंस। देखुन टाइपिंग करवा लगी फिंगर मान को टिके दुरिया मूवमेंट करवा लगी पड़ुचे इटा मते भल लागसी का करी कि एरर फ्री टाइपिंग हे पारसी। तो ये कीबोर्ड आसला पर गोटे आईपैड लगे गोटे परफेक्ट मिनिमलिस्ट सेटअप हो जाऊे जेनटा कि आमको गोटे लैपटॉप रो फीलिंग टे दौचे। तो ये स्मार्ट ब्लूटूथ कीबोर्डटा आमर जितकी भी स्मार्ट गैजेट अच्छे टीवी मोबाइल जेहनी भी ब्लूटूथ डिवाइस पेयरिंग करी आमर स्मार्टनेस और प्रोडक्टिविटी के बढ़ाऊे। मोर नेक्स्ट ब्लॉग रे मुझे गोटे बढ़िया सरप्राइज टे रखीचे से नुआ वीडियो के देखबार आगरू आपन ई वीडियो के लाइक शेयर और सब्सक्राइब करवार लगी मोर चैनल के नहीं भूलबे। थैंक यू।